जनक सोए जिन जानिया उन मन रथ धरिया सत संतोख समाचरे अबरा सर भरिया अकथ कथा अमरापुरी जिस दे सुपावे ए जनक राज गुरु रामदास तुझे ही बन आवे। कार्तिक मास समद बिक्रमी 1591 विच एक ऐसी महान आत्मा दा लाहौर चूना मंडी विच आगमन होया जो अगे चल के धन गुरु रामदास जी महाराज कहलाई। जगत दे आम महापुरुषां दी तरह आप दा जीवन बचपन अत्यंत मुफलसी गरीबी ते औकड़ां विच बतीत होया। आप जी दे पूज पिता दा नां हरिदास जी सी और माता दया कौर जी। अजे आप 6 वर्यां दा ही सन के माता पिता दा साया सिर तो उठ गया, आप यतीम हो गए। यतीमी दी हालत देच कुछ होर आसरा ना देखदे होया आप पिंड बासर के नानकियां दे घर आ गए। पर जैसे माता पिता मुफलिस सन नानका घर भी कोई बहुत संपन्न नहीं सी, लिहाजा नानी रोज कुंगणियां उबाल के चने आदि आप नू एक चंगेर तैयार कर दें दी, आप सिर ते रख के इन्हां नू वेच दे। पर ऐसा दयालु सुभा कोई भुखा फकीर मिल जाए, कोई लोड़वंद मिल जाए, उसनों बिना पैसियां दे ही गुंगणियां दे देंदे। ऐसा एक दिन नहीं आंदा सी, ऐसा रोज आंदा सी। गरीब मफलिस भुख है उन्हां नू भी पता चल गया ये जो घुंगणियां वेचण वाला आ रहा है इस दे कोलों घुंगणियां मिल जाणगियां सानू, साडा पेट भर जाएगा। अत्यंत मुफलसी दी हालत देच भी वो गरीबां दा सहारा बन जांदे सन, भुखियां दा सहारा बन जांदे सन। छोटी जिही उम्र देच कई दफा हवा दे झोंके जैसे एक सुके पत्ते नूं किथे दा किथे लै जांदे ने इस तरह प्रालब ये जो मनुख दी बनी हुई है मनुख नूं अनेका थावां ते लै जांदी है। आप बासर के तो श्री गोविंदवाल साहब आ गए। गोविंदवाल साहब दे तीसरे गुरु नानक धन गुरु अमरदास जी महाराज अपनी जोत जगा के जगत नूं चानना दे रहे सन, प्रकाश दे रहे सन। आप नूं सत्संग भी नसीब होया नाले किरत भी ओही करदे रहे गुंगणियां वेचण दी। गुरु अमरदास जी महाराज दियां दो सुपुत्रियां भानी जी दानी जी ओ जवानी दे कदम रख चुकियां सन। इधर धन गुरु रामदास जी महाराज जिन्हां दा नां माता पिता ने जेठा जी रखिया ते जेठे दे अर्थ ने वड्डा समर्थ उच्चा जैसा नाम से वाकई आपने वैसे ही गुण अपने जीवन विच प्रगट कीते। कहिंदे ने गुरु अमरदास जी महाराज दी निगाह इस बालक ते पई ते जिस दे जिम्मे बच्ची दा रिश्ता लाया आखिर उसने एक दिन कह दिता महाराज वर ऐसा होवे
ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਵਰਗਾ ਹੋਵੇ। ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਸ ਵਰਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹੀ ਹੈ। ਭਾਨੀ ਜੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਜੀ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਪ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਦਾਮਾਦ ਬਣੇ। ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿੱਥੇ ਭੱਲੇ ਸਨ ਜੇਠਾ ਜੀ ਸੋਢੀ ਸਨ। ਇਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਰੂਹਾਨੀ ਇਹ ਸੰਬੰਧ ਅਧਿਆਤਮਕ ਬਣਿਆ। ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਰੰਗ ਚੜਨ ਲੱਗਿਆ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਅਸਰ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਆਪ ਦੀ ਸੁਪਤਨੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸੁਪੁੱਤਰੀ ਸੇਵਾ ਦੀ ਮੂਰਤੀ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਮੁਜੱਸਮਾ ਉਹ ਗੁਰੂ ਪਿਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਔਰ ਗੁਰਦੇਵ ਪਿਤਾ ਦੀ ਅਸੀਸ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੀ ਪਾਤਰ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਵੀ ਇਸ ਸੇਵਾ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਏ। ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਦੀ ਭਗਤੀ ਭਾਵਨਾ ਗੁਰੂ ਭਗਤੀ ਦੇਖ ਕੇ ਔਰ ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਅਸਰ ਗੁਰੂ ਦਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਆਪ ਦੇ ਮਨ ਤੇ ਐਸਾ ਰੰਗ ਚੜਿਆ ਹੁਣ ਆਪ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸੰਗਤ ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੁਣਦੇ ਨੇ। ਬਿਰਦ ਬਾਬਾ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣੀ ਗੁਰਿਆਈ ਗੱਦੀ ਦੇਣ ਦੀ ਸੋਚੀ। ਇਹ ਪਰੰਪਰਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚਲੀ ਕਿ ਟੋਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਹੈ ਔਰ ਖੋਜ ਦੀ ਕਸਵੱਟੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਚੋਣ ਦੀ ਬਕਾਇਦਾ ਕਸਵੱਟੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਆਖਿਆ ਸਾਨੂੰ ਬੈਠਣ ਲਈ ਥੜਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਬੈਠਣ ਲਈ ਕੋਈ ਥੜਾ ਬਣਾਓ। ਲੇਕਿਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੂਜੇ ਦਾਮਾਦ ਰਾਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ ਵੀ ਥੜਾ ਬਣਾਓ ਅਸੀਂ ਬੈਠਣਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਬੈਠਣ ਲਈ ਇੱਕ ਸੁੰਦਰ ਥੜਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਦਿਨ ਭਰ ਰਾਮਾ ਜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਔਰ ਦਿਨ ਭਰ ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਇੱਟਾਂ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਗਾਰੇ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਲੇਪਾ ਪੋਛੀ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਜੀ ਨੇ ਥੜਾ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਰਾਮਾ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਥੜਾ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਵੇਖਣ ਲਈ ਆਏ। ਭਾਈ ਰਾਮੇ ਦਾ ਥੜਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਥੜਾ ਸਾਡੇ ਬੈਠਣ ਦੇ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਤੋੜ ਦਿਓ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਿਓ। ਚੋਟ ਤੇ ਲੱਗੀ ਭਾਈ ਰਾਮੇ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਪੀ ਗਿਆ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਗਿਆ ਤੋੜਨ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਫਿਰ ਆਏ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਪਾਸ ਇਹ ਥੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਤੋੜੇ ਉਸ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੁੜ ਗਏ ਭਾਈ ਜੇਠੇ ਦੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਸ ਤੇ ਆਪ ਬੈਠਣਾ ਹੈ ਵਾਕਈ ਆਪ ਮਤ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੋ ਆਪ ਸਮਰਥਾ ਦਿਓ ਕਿ ਮੈਂ ਵੈਸਾ ਥੜਾ ਬਣਾ ਸਕਾਂ। ਦਰਅਸਲ ਇਹ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਚੋਣ ਕਸਵੱਟੀ ਪਰਖਣ ਦਾ ਢੰਗ। ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਰਾਮਾ ਜੀ ਮਿਹਨਤ ਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਥੜਾ ਤੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਨਿਮੂਝੜੇ ਮਨ ਨਾਲ ਅੰਦਰ ਉਤਸ਼ਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਥੋੜਾ ਰੋਸ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਇਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਥੜਾ ਬਣਵਾਇਆ ਔਰ ਆਪ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤੋੜਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਦ ਦੋਹਾਂ ਨੇ ਥੜੇ ਬਣਾਏ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਫਿਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਆਏ ਰਾਮੇ ਨੂੰ ਆਖੇ ਤੇ ਕੱਲ ਵਰ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਤੋੜ ਦਿਓ। ਰਾਮੇ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਵਡੇਰੀ ਉਮਰ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਅਨਹੋਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ।
कहने लगा महाराज थड़ा तो मैं ठीक बनाया है, बिल्कुल ठीक है, बैठन लायक है, बड़ा सोहना है, हुण आपनू पसंद ना आवे तो मैं की करां, तोड़ दियो, गल सुनते लई, लेकिन अंदरों मन इनकारी जज्बिआं नाल भरे होया है। फिर आप आए भाई जेठा जी पास, देखिया थड़ा, फिर कहन लगे जेठा जी थड़ा ते थोड़ा भी ठीक नहीं, इस साडे बैठन लायक नहीं, तोड़ दियो। एकदम तोड़न भी लग पे ते हाथ जोड़ के आखन लगे बार बार बख्शत हो मोही, गुनागार अपराधी को ही। ए महाराज बार बार मैथों भूल आउंदी है, बार बार तुसी मैनू बख्श देंदे हो, वाकई ए थड़ा आप दे बैठन लायक नहीं, जिस ते आप विराजमान होवो वाकई ओ थड़ा ते कोई खास होवेगा, उत्तम होवेगा, महान होवेगा। मेरी पुछ जई बुद्ध छोटी जई सोचनी, ऐसा थड़ा नहीं बना सकी, वाकई ये थड़ा आप दे बैठन लायक नहीं। गुरु अमरदास जी महाराज ने एकदम धन गुरु रामदास जी नू गलवकड़ी चला लिया, भाई जेठे नू गलवकड़ी चला लिया, आखिया थड़ा ते बन गया, तू ठीक बनाया, असी कोई इस मिट्टी दे बने थड़े ते थोड़ी बैठना सी, असी ते हिरदे दे सिंघासन ते बैठना सी, असी ते हिरदे दे थड़े ते बैठना सी, तेरा हिरदे दा थड़ा बन गया, आज तो असी तेरे हिरदे विच बैठांगे। गुरु एक जोत है, गुरु एक नूर है, वो विराजमान होई भाई जेठे दे अंदर, और भाई जेठा कहलाए धन गुरु रामदास। इस तरह सोडी सरवंश दे महान पुरुष, महान आत्मा भाई जेठा जी गुरु नानक दी गद्दी दे वारस बने। अंदर तामीरी रुचियां सन, उसारू जज्बे सन, जिस तरह गुरु अंगद देव जी महाराज दी प्रेरणा लेके गुरु अमरदास जी महाराज ने गोविंदवाल साहब वसाया, इस तरह गुरु अमरदास जी महाराज ने प्रेरणा की थी अमृतसर वसाण दी। अमृतसर वसाण दी कल्पना गुरु अमरदास जी महाराज दी, और तामीर कीता धन गुरु रामदास जी महाराज ने। आपने उत्थे स्वयं अपने हत्थी टक लाया शहर दा, और उस जगह दा नां रखिया गुरु का चक, जिसनू अज असी अमृतसर दे नाम दे नाल करके जानदे हां। इसका पहले नाम आदि नाम गुरु का चक। इत्थे तरह तरह दे किरती बंदियां नू गुरु रामदास जी महाराज ने इकट्ठा कीता, चारों पासे अज भी देखी हरिमंदर साहब दे, किधरे मोचियां दा बाजार है, किधरे पापणा वाला बाजार है, और किधरे होर किरती, किधरे होर किरती, तरह तरह किरती चारों पासे इकट्ठे कीते उस अस्थान दे जिथे 24 घंटे हर वक्त प्रभु दी कीर्ति आउंदी है, उस दे आले दुआले किरतियां दा कट्ठ। अक्सर ऐसा हुंदा रहा है जिथे महापुरुष कोई धार्मिक नगरी वसांदे रहे ने, उत्थे त्यागी बैरागी सन्यासियां नूं इकट्ठा करदे रहे ने। अज पहली दफा होया कि धर्म दा मंदर उसार रहे ने, एक धार्मिक अस्थान बना रहे ने, पर चारों पासे आपने इकट्ठा कीता किरतियां नूं। आप दी चाहत ने ऐसे रंग लाए, लाहौर पहले मंडी सी बहुत वड्डी, लेकिन बाद विच गुरु का चक एक इतनी महान उच्ची मंडी बनी, संसार प्रसिद्ध बाजार बनिया गुरु के चक दा। सहजे सहजे गुरु के चक दा नाम रामदासपुर पै गया। और फिर जद आपने अमृत सरोवर दा टक लाया, ऐसा सरोवर जो रूहे जमीन ते इको एक सरोवर है, जिसकी अपनी एक बरकत है, प्राचीन समय तो सियाणियां दा अध्यात्मी पुरुषां दा ए दावा रहा है, ए उनां दी मनौत रही है,
कि कोई मनुख भजन कर रहा होवे और जुड़ गया होवे तो उस भजन का असर पानी ते बहुत ज्यादा पैंदा है और फिर रेत दे जरियां ते पैंदा है। जिस पानी नू गुरु दी बाणी छू जाए वो पानी अमृत बन जाती है और जिस रेत दे जरियां नू प्रभु दा नाम छू जाए वो अक्सीर हो जाते हैं। मत्थे ते लानी पैंदी है वो धूल जो अक्सीर बन गई है और चरणामृत लेना पैंदा है, अमृत पान करना पैंदा है, चुलियां भर के लेना पैंदा है। वो पावन जल जिसनू गुरु दे बचन छू गए ने, जिसनू भजन छू गए, सरोवर आपने बनाया और इसका नाम चूंकि अमृत सरोवर रखिया तो सहजे सहजे फिर शहर का नाम अमृतसर पै गया। तामीरी रुचियां आप जी दे अंदर इतनिया आले दुआले सरावां दी तामीर आए गए दी देख रेख करनी, किरति लोगां दी किरत सही ढंग नाल जो है चलदी रहे इस पासे भी आपने ध्यान दिता और इन्हां किरतियां दा मन प्रभु कीर्ति दे जुड़िया रहे ये भी आपने पूर्ण ध्यान दिता। रूहे जमीन ते एक इस तरह दे तीरथ नूं जन्म दिता जिस दे बारे ए बोल ने सतगुरां दे, डिठे सबे थाओ नहीं तुद जेया बद्धो पुरख बिथाते तांतों सोया। समकाली होए ने कवि ग्वाल अध्यात्मी पुरशन भगती भावना नाल भरिया होया उन्हां कोल हिरदा सी। उस जमाने च जद दर्शन करन आए ने अमृतसर दे गुरु रामदास जी महाराज दे पावन दर्शन कीते, अमृत सरोवर विच इशनान कीता है, नाल संगी साथी सन, तो महिमा देख के इस महापुरुष ने जो एक सवैया उचारण कीता है बड़ा कीमती है। राजे सुर ऊहां तो इहां साधु सुर राजे सदा, सुधा है ऊहां तो इहां सुधा सर दर्श है। स्वर्ग देच देवते ने इत्थे साधु देवते ने, उत्थे राजे देवते ने इत्थे साधु देवते ने, उत्थे सुधा अमृत दा कुंभ है इत्थे अमृत दा सरोवर है। सुधा है उहां तो इहां सुधा सर दर्श है, पान किए वांके होत अमर सो मरूं के जीवन मुकत ये सबको परस है। उस अमृत कुंभ दे चों चुल्ली लेंदे हां मनुख मरदा नहीं और ए जो अमृत सरोवर है इसका पावन अमृत छकदे हां मनुख मौत दे भय तो मरण दे भय तो दूर हो जांदा है, मौत दे भय नूं एक पासे सुट देंदा है, एक मौत तो बच जांदा है एक मौत दे भय तो बच जांदा है। वास्तविक मौत उदों ही डरावनी है जद उसका भय होवे और जे कबूल कर लिया प्रवान कर लिया तो कोई डरावनी नहीं। कहो कबीर मरण मन मानिया मर मर जाते जिन राम न जानिया। भगत कबीर कहिंदे मन साडा मरना कबूल कर चुके है और मौत एक ऐसी घटना दिखाई दे रही है जैसी के एक जन्म ते जन्म ते मरण विच असी हुण कोई अंतरा नहीं समझते। हां ओही मरदे ने जिन्हां ने राम दे इस निजाम नूं समझिया ने, प्रभु दे इस नियम नूं समझिया ने। पान किए वाके होत अमर सो मरों के जीवन मुकत ये सबको परस है। ग्वाल कवि योगिन को दुर्लभ कहा है वो, योगी भोगी दोवन को होत इहां हर्ष है। वो जो अमृत दा कुंभ बैकुंठ दे च है सिर्फ योगियां लई है त्यागियां लई है, पर ये जो अमृत सरोवर है सारियां लई है, चाहे योगी ने चाहे भोगी ने चाहे त्यागी ने चाहे गृहस्थी ने, इति सारियां लई है। ग्वाल कवि योगिन को दुर्लभ कहा है वो, योगी भोगी दोवन को होत इहां हर्ष है। उहां हरी मंदिर तो यहां हरी गुरु मंदिर, यहां ते गुरु पुरुष सुर पुरुते सरस है।
कभी गोल कहिंदे ने अगर मैनू कोई चुनन लई कहे कि बैकुंठ चुनना है कि इस अमृत सरोवर दी चोण करनी है, धन गुरु रामदास दी नगरी दी चोण करनी है, तो कवि ग्वाल कहिंदे ने मैं बैकुंठ नूं ठुकरा देंगा, यह नगरी ही मेरी लई बैकुंठ है, मैं इत्थे रहना अपना आहो भाग समझांगा। वाकई रूहे जमीन ते एक ऐसा नगर जिथे 24 घंटे प्रभु दे नाम दा जाप चलदा है, रूहे जमीन ते एक ऐसा स्थान जिथे हर वक्त प्रभु दी महिमा गायन कीती जांदी है। धन गुरु रामदास जी महाराज दे 3 साहिबजादे सन, वड्डे बाबा पृथ्वी चंद, मंझले बाबा महादेव और छोटे धन गुरु अर्जन देव जी महाराज। पृथ्वी चंद सुभाव तो ईर्षालु सन, बाबा महादेव सुभाव तो त्यागी सन और गुरु अर्जन देव जी महाराज सुभाव तो आलम फाजल प्रेमी संजमी दूरदृश सन। साहिब श्री गुरु रामदास जी महाराज दी तिन्ना ते निगाह। एक दिन बीबी भानी ने आपदी सुपत्नी ने साफ कह दिता, जान ना देसा सोडियो होर ते अजर जरे ना जाई। ए गुरगद्दी सोडी बंस दे च ही रवे। बचन किसे वक्त पानी जी ने अपने पिता गुरु अमरदास जी महाराज दे सामने रखे सन, जद ओ अपनी पुत्री दी सेवा वेख के अत्यंत प्रसन्न होए त्रिपट होए सन। कहिंदे ने चौकी दा पावा इशनान करदिआं टुट गया तो बीबी भानी ने अपना पैर थले कर दिता। कुदरती गल सी, किलां लगियां पैर विच खून निकलिया। पानी विच खून दी धार वगदी देख के गुरु अमरदास जी महाराज ने जद ध्यान मारिया ते की देखिया, पावे दे थले पानी ने अपना पैर दिता होया है। इतनी अथाह सेवा। गुरु अमरदास जी महाराज कहन लगे, मैं अज तक ए ते सुनिया सी कि पुत्रां दा खून डुले है प्यो दी खातर, पर धियां दा खून डुले है पिता दी खातर, ये मैं पहली दफा देख रहा, अपनी अखा नाल देख रहा। तू मुंह बोल, तेनू की चाहिदा है? अज साडे अंदर दे कपाट तेरे लिए बिल्कुल खुल गए, तेनू की चाहिदा दस। हथ जोड़ के पानी जी ने कहा, ये गुरगद्दी ऐसी विरासत है, अजर वस्तु है, ये सिंघासन मेरे पति नु बख्श देव। ते पता है गुरु अमरदास जी महाराज दे मुखारबिंद तो केड़े वाक निकले, तू ये सौगात खून डोल के मंगी है, तेरी संतान नु खून डोलना पड़ेगा। बचन हो गए अगम में। गुरु अमरदास जी महाराज नु ये सारा खाका दिस रहा सी, पानी जी नू भी दिस रहा सी। अगां चल के शहादत दी जो श्रृंखला चली, सिख इतिहास इस नाल लालो लाल है, रंगे होया। खैर धन गुरु रामदास जी महाराज अमृतसर विच अपनी जोत जगा रहे ने। सहजे सहजे चली आ रही परंपरा दे मुताबिक प्रीख्या भी लै रहे ने कि गुरगद्दी सौंपनी है, देनी है। पृथ्वी चंद दा सुभाव ईर्षालु, बाबा महादेव दा सुभाव त्यागी, ओ किसे कम कार विच रुचि नहीं लेंदे, हर वक्त बैरागी सुभाव त्यागी बिरते। गुरु अर्जन देव जी महाराज देते आप दी बार बार निगाह जांदी है। सियाणे ने, सूझवान ने, संजमी ने, तामीरी रुचियां दे जो है मालिक ने। और जिस तरह कहिंदे ने दूरबीन नाल दूर दियां चीजां भी दिखाई दे जांदियां ने, खुरदबीन नाल बारीक तो बारीक चीज भी दिखाई दे जांदी है,
इस तरह गुरु रामदास जी महाराज ने वेख्या अपने छोटे साहबजादे गुरु अर्जन देव जी नू जितनी गहराई नाल वेख्या महानता दिस पई और जितनी दूर दृष्टि नाल देख्या आप नू गुरु अर्जन देव जी महाराज एक सागर दी तरह दिखाई दिते। लेकिन फिर भी प्रीख्या लाजमी सी और उड़ीक सतगुरां ने जो है रखी। कहने आप नू लाहौर भेज दिता। मन ऐसा बैबल होया उत्थे ही आपने कुछ बचन उचारण कीते। मेरा मन लोचे गुरु दर्शन ताही बिलप करे चा त्रिक की न्याई त्रिखा ना उतरे सांत ना आवे बिरदर्शन संत प्यारे जी। दर्शना दी ए बैबलता ए तड़प ए खिच बार बार गुरु अर्जन देव जी महाराज दे मन विच पैदा होंदी रही और आखिर एक दिन गुरु रामदास जी महाराज ने बुला लिया और आपने जो सामने बचन उचारण कीते भाग हुआ गुरु संत मिलाया प्रभ अवनासी घर में पाया। भाग जागे ने ईश्वर दी कृपा होई रहमत होई घर दे विच ही पूर्ण संत दी प्राप्ति हो गई पूर्ण गुरुदेव दी प्राप्ति हो गई। अपना मस्तक धन गुरु रामदास जी महाराज दे कदमां ते रखिया पर मस्तक गुरु रामदास जी दे कदमां ते की रखिया एक कदम गुरु अर्जन देव जी महाराज दे सिंघासन ते पहुंच गए। मस्तक कदमां ते रखिया अपने कदम सिंघासन ते पहुंच गए। गुरु रामदास जी महाराज ने गद्दी गुरु अर्जन देव जी महाराज नूं सौंप दित्ती और इस तरह बकौले भाई गुरदास चली पीड़ी सोड़ियां रूप वटावन वारो वारी। भट्टा ने इंज उपमा कीती धन गुरु रामदास जी महाराज दी हम अवगुण भरे एक गुण नाई अमृत छाड़ बिखे बिख खाई माया मोह भरम पे भूले सुतदा रासों प्रीत लगाई एक उत्तम पंथ सुनयो गुर संगत तह मिलंत जम त्रास मिटाई एक अरदास भाट कीरत की गुरु रामदास राखो सरनाई गुरु रामदास राखो सरनाई गुरु रामदास राखो सरनाई। भादरों सुदी तिन सम्मत 1638 बिक महीनो आप गोविंदवाल साहब दे ज्योति ज्योत समा गए। शरीर करके गोविंदवाल दे लीन होए ज्योत करके धन गुरु अर्जन देव जी महाराज दे अंदर विराजमान होए। इस तरह संसार नो एक अमर यादगार एक अमृत तोहफा एक महान तीर्थ अमृतसर दे गए जिथे हजारा नर नारी रोज इशनान करके दर्शन करके अपना जन्म सफल कर देने और रोज अरदास देच ए मंग कर देने श्री अमृतसर साहब जी दे दर्शन इशनान हर सिख दी मंग हर सिख दी चाहत और हर सिख दी चाहत पूरी करन लई ए महान अस्थान धन गुरु रामदास जी महाराज दी देन उना दी अमर यादगार जो अमृत तत् नाल सुख पंजन तेरा नाम जी दुख पंजन तेरा